अब मैं आपको बताऊंगा पाइपों में प्रेशर चेक करना। पाइप में प्रेशर दिया जाता है जिसके कारण जहाँ भी पाइप अगर लीकेज है, प्लम्बिंग के पाइप अगर कहीं पे भी लीकेज है तो प्रेशर देके उनका चेक किया जाता है। अगर कहीं लीकेज होगा तो प्रेशर कम हो जाएगा। तो दिखता हूँ, ये देखिए ये प्रेशर मशीन है, इससे प्रेशर चढ़ाया जाता है। प्रेशर चढ़ा के ये देखिए इसमें साफ नहीं दिख रहा है, ये देखिए ये 10 का प्रेशर चढ़ाया हुआ है। एक बार 10 का प्रेशर चढ़ाने के बाद 24 घंटे इसको ऐसे ही रखा जाता है। अगर कहीं से भी अपने पाइप कहाँ से भी लीकेज है तो ये वापस 10 से नीचे आ जाता है, 8-9, लेकिन 24 घंटे इसका प्रेशर अगर 10 पे ही रहता है तो अपना कहीं पे भी पाइप लीकेज नहीं है। ये पाइप के लीकेज करने के लिए बाथरूम में नीचे से चढ़ा के प्रेशर पानी का पूरे ऊपर तक चढ़ाया जाता है। अगर लीकेज होगा तो ये सुबह वापस नीचे आ जाएगा और मीटर नीचे आके बता देगा कहीं से भी लीकेज है। तो 24 घंटे इसको ऐसे ही रखा जाता है। इस प्रकार इन सभी पाइपों का प्रेशर इनको दबाने से पहले ही चेक कर लिया जाता है। पूरी बिल्डिंग का प्रेशर जहाँ पे भी प्लम्बिंग का काम हुआ है वो इस प्रकार चेक किया जाता है। ये देखिए दूसरे दिन वापस आया हूँ मैं, आपको बता दूँ, ये देखिए इसमें एकदम मामूली सा थोड़ा सा कम हुआ है, एकदम मामूली सा है, लेकिन आधा mm या 1 mm थोड़ा कम हुआ है। ये कोई प्रेशर लीकेज होने का नहीं है, ठीक है। और पाइप कहीं पे भी लीकेज नहीं बता रहा है। ये देखिए पूरा उतना 10 के 10 पे ही है, कहीं पे भी पाइप कोई लीकेज नहीं है। तो प्रेशर चेक करने के बाद में हम इन सब पाइपों पे प्लास्टर कर सकते हैं। प्लास्टर और टाइल इन पाइपों पे लगा सकते हैं। बिना प्रेशर के अगर चेक किया हम प्लास्टर और टाइल लगा देंगे और कहीं पे भी अगर पाइप लीकेज है तो दीवार पे सिलन आ जाएगी, प्लास्टर अपना निकल जाएगा, टाइल निकल जाएगी। और हाँ, एक बात और, जो मैंने आपको पीवीसी पाइप, यूपीवीसी पाइप के बारे में जो बताया था वो आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये अपना पीवीसी पाइप लगा है, इससे नॉर्मल पानी आएगा। और ये यूपीवीसी पाइप लगा है, सीपीवीसी, ये यूपीवीसी पाइप लगा है और ये सीपीवीसी पाइप। ये देखिए इस पे लिखा होगा, ये देखिए इसमें लिखा है सीपीवीसी। सीपीवीसी हॉट एंड कोल्ड वाटर के लिए प्लम्बिंग 1.4 kg, 28.4 kg। और अपने जो प्रेशर चेक करते हैं वो 10 kg पे चेक करते हैं। प्रेशर अपना 10 kg पे चेक करते हैं, लेकिन ये 28.14 kg प्रेशर ले सकता है, ठीक है। 6.93 kg 1 मीटर क्यूब में जहाँ पे ये बनता है वहाँ पे इसका डेंसिटी बताई हुई है 6.93 kg पर अपने CF स्क्वायर पर सेमी स्क्वायर, ठीक है। और ये अपना यूपीवीसी देखिए यहाँ पे दिया हुआ है यूपीवीसी, ठीक है। इसमें नॉर्मल पानी, इसमें गीज़र का पानी आएगा, इसमें गीज़र का पानी आएगा, गीज़र की लाइन है ये अपने नॉर्मल टंकी के पानी है। और यहाँ पे प्रेशर चेक किया गया है कहीं लीकेज ना हो इसलिए। तो इसके ऊपर प्रेशर चेक करने के बाद में अगर हम अपना प्रेशर उतना ही रहता है 24 घंटे के बाद में, तो हम इसके ऊपर वॉल, टाइल और प्लास्टर कर सकते हैं। अगर अपना प्रेशर गिरता है 24 घंटे बाद में, प्रेशर गिरा हुआ मिलता है
तो इस पे वॉल टाई नहीं लगा सकते। कहाँ से लीकेज है वो हम देखते हैं। ओके, तो आपको आई थिंक मेरे हिसाब से पता चल गया होगा कितना प्रेशर होना चाहिए, कौन सा पीवीसी पाइप होना चाहिए और कौन सा यूपीवीसी पाइप है, कौन सा सीपीवीसी पाइप है, कितना प्रेशर चेक किया जाता है और कितने प्रेशर पे अपने लीकेज चेक की जाती है। ठीक है, ये प्रेशर मशीन है, यहाँ पे लगा के चेक की गई है। ओके, तो अगर कोई लीकेज नहीं है तो ये नीचे नहीं आया है। ओके, ऐसे ही प्रैक्टिकल नॉलेज जानने के लिए मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। आगे भी मैं ऐसी बहुत सारी वीडियो चढ़ाऊंगा जिसमें आपको बहुत सारा प्रैक्टिकल नॉलेज मिलेगा। थैंक यू।